A very beautiful good morning to class 12 biology students. So again I am in front of you to teach the further topics of heredity and evolution. Last time I discussed about the father of genetics, Mendel, and I told you the two laws of Mendel, law of dominancy and law of segregation. It means I told you about the one gene inheritance, or we can say the monohybrid cross. Now today I am going to discuss the third law of Mendel, which is dependent on the two gene inheritance, or we can say it is a dihybrid cross, that is law of independent assortment. And after the completion of third law, I am going to discuss the two important concepts which come in the category, which come in the concept that is known as deviations from Mendel's law. It means concepts which are not following the rules, which are not following the laws of Mendel. There are two topics in it. First is the incomplete dominancy and second is the codominancy. These two terms, these two concepts are not following the law of Mendel. So we will start from the third law of Mendel, that is law of independent assortment. Come with me. Now we are going to discuss the third law of Mendel, that is law of independent assortment. It is based on two gene inheritance. It means Mendel has taken two pairs of contrasting character. यहाँ पर कितने pair लिए उन्होंने contrasting character के? Two pairs. These two pairs are the, ये दो जो character उन्होंने लिए थे, that is seed color, which are two, yellow and green, and seed shape, that is round and wrinkled. These are the two features which Mendel had taken to conduct this research, to conduct this cross. First is the seed color, that which are two, yellow is dominant and green is recessive. Seed shape, two, round shape and wrinkled shape. So round is dominant, that's why it is indicated by capital R. Wrinkled is the recessive character, that's why it is indicated as small r. Same case here, yellow is dominant, so that's why it is indicated as capital Y, and green is recessive, that's why it is indicated as small y. So Mendel taken these two character in pair. So whenever we write the genes, combination of gene or genotype, we should write what they are showing. So this is the pure, or we can say round and yellow, and another is small r, small y, and that is the indicator of pure wrinkled green. It means one pair is of dominant character and another pair is of recessive character, round yellow and wrinkled green. And as we know, as Mendel told in the first law, that always in first generation the dominant character show itself. So it forms two genes. Ek tarah se do gene aayenge yahan se, ek round ki, ek yellow ki, theek hai, pair mein se ek ek gene hi aati hai, aur yahan se kaun si aayi, ek wrinkled ki aur ek green ki. When these gene combine together in all the F1 generation offspring, then they have the genotype like that. जितने भी F1 जनरेशन में ऑफ स्प्रिंग बनेंगे अकॉर्डिंग टू द फर्स्ट लॉ ऑफ मेंडल, उनका जीनोटाइप क्या होगा? ये होगा. इट मींस राउंड के साथ जो है रिंकल्ड है, येलो के साथ ग्रीन है, लेकिन शो कौन करेगा अपने आप को? राउंड एंड येलो. क्यों शो करेगा? बिकॉज अकॉर्डिंग टू द फर्स्ट लॉ ऑफ मेंडल, ऑलवेज इन फर्स्ट जनरेशन द डोमिनेंट करेक्टर शो इट सेल्फ बट इन हाइब्रिड कंडीशन. इट मीन्स जो ये राउंड और येलो बनेंगे वो कैसे बनेंगे? आपके हाइब्रिड फॉर्म में बनेंगे. हाइब्रिड क्यों? बिकॉज विद द राउंड कलर जीन, रिंकल जीन इज ऑल्सो देयर, विद द येलो कलर जीन, ग्रीन कलर, ग्रीन जीन इज ऑल्सो देयर. सो द इन द फर्स्ट जनरेशन द डोमिनेंट करेक्टर शो इट सेल्फ बट इन द हाइब्रिड कंडीशन. Now to determine the second generation or F2 generation, firstly we have to make the gene in pair. उसके लिए हमें gene pair में बनानी होगी, तब हम self pollination कराएंगे. उसके लिए gene pairs में हम यहाँ से लेते हैं, first pair is this, another is this, third one this, and the last one is this. It means क्योंकि जब भी हम cross कराते हैं तो हमें pairs में gene चाहिए होती है, तो हमने यहाँ पर जितने भी pair बन सकते थे यहाँ पर gene के, वो हमने सारे combination निकाल लिए. अब second generation के लिए हमें क्या करना होगा?
for the second generation, to determine the second generation, we have to do the self cross of F1 generation plant. F1 generation में जो plant बने, जो gene हमें मिली, genotypes मिले, उनका क्या कराएंगे हम? Self cross कराएंगे. अब self cross कराने के लिए बेटा हम क्या बनाते हैं? Checkers board बनाते हैं, एक square shape structure बनाते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं? Checkers board, या फिर हम बोलते हैं इसको punnet square. ठीक है, कई नामों से आ जाता है. ड्रॉ द चेकर्स बोर्ड, ड्रॉ द पन्नेट स्क्वायर, राइट द थर्ड लॉ ऑफ मेंडल, कई तरीके से क्वेश्चन आ सकता है. इस तरह से आप 16 कॉलम्स बना लीजिए. अब यहाँ पर जो हमने जीन्स निकाली हैं, उनको हम यहाँ कॉलम्स के ऊपर लिखते हैं. आर वाई, सेम ईयर, बिकॉज हमें क्या करना है? सेल्फ पॉलिनेशन करना है. आर वाई एंड एट लास्ट आर वाई. नाउ स्टार्ट टू डू द सेल्फ पॉलिनेशन. आपको फर्स्ट यहाँ से लेना है जीनोटाइप, इसका क्रॉस सीरीज में कराना है. ठीक है, आर आर वाई वाई, देन सेकंड आर आर वाई वाई, थर्ड आर आर वाई वाई, लास्ट आर आर वाई वाई. नाउ दिस इज कंप्लीटेड, नाउ यू विल टेक द सेकंड जीन. अब हम सेकंड जीन लेते हैं, उसका क्रॉस यहीं से स्टार्ट कराते हैं. आर आर वाई वाई, आर आर वाई वाई, आर आर वाई वाई, एंड एट लास्ट आर आर वाई वाई. ओके, नाउ क्रॉस ऑफ दिस आर आर वाई वाई, आर आर वाई वाई, नाउ लास्ट. जब भी आप ये क्रॉस करो, आपको पता लगाना हो राउंड कैसा बना, येलो कैसा बना, तो आप ध्यान रखना, अगर एक भी आर आ रहा है, दोनों आर आ रहे हैं, तो वो तो राउंड हो गई होगा. ठीक है, और अगर ये कंडीशन है, तब भी कौन रिप्रेजेंट करेगा अपने आप को? राउंड. सेम हियर, अगर दोनों कैपिटल वाई हैं, तो क्या रिप्रेजेंट करेगा? येलो. अगर एक कैपिटल वाई, एक स्मॉल है, तो भी येलो रिप्रेजेंट करेगा. मतलब जो डोमिनेंट करेक्टर है, ये जो जीनोटाइप्स के कॉम्बिनेशन बने हैं, अगर उनमें डोमिनेंट करेक्टर की एक भी जीन है, तो डोमिनेंट ही अपने आप को शो करेगा. जो रिंकल्ड और ग्रीन वाला करेक्टर है, वो अपने आप को कब शो करेगा? जब दोनों स्मॉल आर होंगे, तब आपका शो करेगा रिंकल्ड, या जब दोनों स्मॉल वाई होंगे, तब आपका शो करेगा ग्रीन. ओके, अब इस सब को स्टडी करने के बाद आपको रेशियो मिलेगा. जो रेशियो मिलेगा, उसमें चार तरह के प्लांट्स आपको मिलेंगे. राउंड येलो, राउंड ग्रीन, रिंकल्ड येलो और रिंकल्ड ग्रीन. और जब आप काउंट करोगे, मैं आपको बता देती हूँ, दिस इज राउंड येलो, दिस इज राउंड येलो, दिस इज ऑल्सो राउंड येलो, राउंड येलो, राउंड येलो, राउंड ग्रीन. अगर आप देख रहे हो दोनों आर कैपिटल हैं, तो राउंड होगा, लेकिन वाई कैसे हैं? दोनों स्मॉल हैं, तो कैसा हो गया? ग्रीन. यहाँ राउंड येलो, दिस इज राउंड ग्रीन, दोनों वाई स्मॉल आ गए. राउंड येलो, राउंड येलो, अब देखो यहाँ पर आ गया रिंकल्ड येलो, क्योंकि दोनों आर कैसे आ गए? स्मॉल आ गए. सेम रिंकल्ड येलो, राउंड येलो, राउंड येलो, रिंकल्ड येलो, रिंकल्ड ग्रीन. इस तरीके से जब हम काउंट करेंगे, तो राउंड येलो बनेंगे हमारे 3, राउंड ग्रीन बनेंगे, सॉरी राउंड येलो बनेंगे 9, राउंड ग्रीन बनेंगे 3, रिंकल्ड येलो 3, एंड रिंकल्ड ग्रीन इज ओनली 1. नाउ यू कैन सी बाय द रेशियो, आप रेशियो से पता कर सकते हो कि जो आपके पेरेंट हैं, पेरेंटल कॉम्बिनेशन है, वो जो डोमिनेंट कॉम्बिनेशन है, उसका परसेंटेज सबसे ज़्यादा आया, इट मीन्स उसका रेशियो सबसे ज़्यादा आया, लेकिन जो रिसेसिव पेरेंट है, उसका रेशियो कम आया. लेकिन तो आपको ऐसे कॉम्बिनेशन भी देखने को मिले जो पेरेंटल कॉम्बिनेशन को शो नहीं कर रहे, एक नया रिकॉम्बिनेशन, एक नया कॉम्बिनेशन शो कर रहे हैं. तो हम यहाँ से निकालते हैं लॉ की डेफिनेशन कि अकॉर्डिंग टू द मेंडल, व्हेन टू पेयर्स ऑफ कंट्रास्टिंग करेक्टर आर क्रॉस टुगेदर, देन एज यूजुअल अकॉर्डिंग टू द फर्स्ट लॉ, द डोमिनेंट करेक्टर शो इटसेल्फ इन द हाइब्रिड कंडीशन, बट इन सेकेंड जनरेशन द पेरेंटल करेक्टर जीन्स सेपरेट टुगेदर एंड फॉर्म न्यू कॉम्बिनेशन. जो पेरेंटल करेक्टर की जीन है, उन्होंने सेपरेट होकर, इंडिपेंडेंट होकर एक नया कॉम्बिनेशन भी बनाया. मतलब ऐसा नहीं है कि राउंड येलो के साथ ही जुड़ा रहा है, रिंकल ग्रीन के साथ. ये जीन सेपरेट है अपने आप में, राउंड ग्रीन के साथ भी कॉम्बिनेशन बना सकती है और रिंकल्ड येलो के साथ भी कॉम्बिनेशन बना सकता है. सो दिस इज नोन एज लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट. नाउ वी हैव कंप्लीटेड द 3 लॉज ऑफ मेंडल. नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट द डेविएशन फ्रॉम मेंडल्स लॉ. Now I'm going to discuss the deviations from Mendel's law, and the first deviation is incomplete dominancy, in which we are taking the example of plant that is known as Mirabilis jalapa, which is also known as 4 o'clock plant. इसको हम क्या कहते हैं? 4 o'clock plant. And another is Antirrhinum, which is known as
ड्रॉप फ्लावर, ठीक है. सो वी आर टेकिंग द एग्जाम्पल्स ऑफ टू प्लांट्स, टू फ्लावरिंग प्लांट्स. नाउ वट इज द कैरेक्टर विच आर नॉट शोइंग द विच आर नॉट फॉलोइंग द मेंडल्स रूल. द कलर ऑफ फ्लावर, कलर ऑफ फ्लावर ऑफ दीज प्लांट्स. टू टाइप ऑफ फ्लावर्स आर देयर इन दीज प्लांट्स, रेड एंड वाइट. रेड इज कंसिडर्ड एज डोमिनेंट, दैट्स वाई इट इज इंडिकेटेड एज कैपिटल आर कैपिटल आर. वाइट इज कंसिडर्ड एज रिसेसिव, दैट्स वाई इट इज इंडिकेटेड एज स्मॉल आर स्मॉल आर. नाउ वेन द क्रॉस इज कंडक्टेड बिटवीन दीज टू, वेन द पॉलिनेशन इज कंडक्टेड बिटवीन दीज टू टाइप ऑफ फ्लावर्स, दैट इज आर आर एंड आर आर. इट मीन्स इट इज रेड एंड इट इज वाइट. वेन द क्रॉस इज कंडक्टेड देन ऑल प्लांट्स आर सेम, दीज आर आर आर. इट मीन्स अकॉर्डिंग टू द मेंडल्स लॉ, अगर हम मेंडल्स लॉ की बात करें तो ये सारे कैसे बनने चाहिए, एक डोमिनेंट जीन है एक रिसेसिव जीन है, तो कैसे बनने चाहिए, सारे के सारे रेड बनने चाहिए, बिकॉज इट इज कंसिडर्ड दैट रेड इज अ डोमिनेंट फीचर. बट एक्चुअली इट इज नॉट. द फ्लावर्स विच आर फॉर्म्ड इन द फर्स्ट जनरेशन दे आर मेड पिंक. ये कैसे बने, पिंक बने. इट मीन्स आप एक तरीके से कंसिडर करके चलो, इफ यू एड द व्हाइट कलर इन द रेड, व्हाट कलर यू कैन गेट, पिंक कलर. इट मीन्स द कैरेक्टर विच इज शोन इन द फर्स्ट जनरेशन इज नॉट शोइंग द डोमिनेंट कैरेक्टर, इट इज शोन अ इंटरमीडिएट फीचर ऑफ बोथ कैरेक्टर्स, दैट इज नोन एज इनकम्प्लीट डोमिनेंसी. ना पूरी तरह रेड शो करता है ना पूरी तरह व्हाइट शो करता है, एक इंटरमीडिएट कलर शो करता है, दैट इज द पिंक कलर. नाउ वी विल डिटरमाइन व्हाट इज द सेकंड जनरेशन. इफ यू क्रॉस, अब हम सेकंड जनरेशन निकालना चाहें तो हमें क्या करना होगा, क्रॉस करना होगा F1 जनरेशन प्लांट के बीच में. तो F1 जनरेशन में क्या बने थे हमारे, पिंक बने थे. तो भाई क्रॉस कराते हैं आर आर. वी कैन गेट दीज टाइप ऑफ प्लांट इन F2 जनरेशन. नाउ सॉरी, दिस इज रेड, दीज आर पिंक एंड दिस इज वाइट. अब नाउ इन सेकेंड जनरेशन मेंडल ने हमें दो रेशियो दिए थे, एक दिया था फीनोटाइप रेशियो और एक दिया था हमें जीनोटाइप रेशियो. अगर याद हो आपको मैंने सेकेंड जन उसमें बताया था लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में कि फीनोटाइप रेशियो क्या था 3:1, जीनोटाइप रेशियो क्या था 1:2:1. लेकिन इस केस में बिल्कुल काया पलट हो गई. क्या हुआ कि इफ यू डिटरमाइन द फीनोटाइप रेशियो ऑफ दीज प्लांट देन यू कैन सी दैट वन प्लांट इज रेड, एनदर टू आर पिंक एंड एनदर वन इज वाइट. तो द रेशियो फिनोटाइप मॉर्फोलॉजी के अकॉर्डिंग क्या हो गया, आपका फिनोटाइप रेशियो क्या हो गया 1:2:1. लेकिन इफ वी ऑब्जर्व द जीन, अगर हम जेनेटिक अपीयरेंस भी देखें, द वन जीन इज ऑफ रेड एंड टू जीन्स आर ऑफ पिंक एंड अनदर इज ऑफ वाइट. इट मीन्स इन दिस केस इन इनकम्प्लीट डोमिनेंसी द रेशियो इज सेम, जेनेटिक एंड फिनोटाइप रेशियो इज सेम विच इज नॉट फॉलोइंग द रूल ऑफ मेंडल. ना तो वो डोमिनेंसी रूल को फॉलो करना, ना ही सेकंड जनरेशन में जो रेशियो आता है हमारा जीनोटाइप फिनोटाइप रेशियो उसको भी फॉलो नहीं करता. दैट्स वाई इट इज नोन एज डेविएशंस फ्रॉम मेंडल्स लॉ. नाउ आई एम गोइंग टू डिस्कस द नेक्स्ट डेविएशन, दैट इज को डोमिनेंसी. नेक्स्ट डेविएशन इज को डोमिनेंसी. Here I am taking the example of blood group. As we know that every character of our body is represented by a gene. That gene is I, in which our blood group character is present. It means the I gene represent our blood group character. This gene is known as immunoglobulin gene. This concept is also known as multiple allelism. इसको multiple allelism भी बोलते हैं. अभी मैं बताती हूँ क्यों बोलते हैं इसको. Normally, one gene has two forms, but in this phenomena, this I gene, this blood group gene has three forms, A, B and O. पता ही होगा, तीन तरह के हम फोर्थ तरह के ब्लड ग्रुप देखते हैं, A, A, B and O. It means the one character has more than two alleles. That's why it is known as multiple allelism. इसको हम क्या कहते हैं, multiple allelism. When a gene is represented more than two forms, it is known as multiple allelism. Now out of the three character, these two are dominant. And O is recessive. अब मेंडल ने तो क्या बताया था कि एक डोमिनेंट होता है, एक रिसेसिव होता है. नाउ इन दिस केस यू कैन सी दैट टू कैरेक्टर्स आर डोमिनेंट टुगेदर एंड वन इज रिसेसिव. ओके, रिसेसिव इज ओके, बट हाउ इट इज पॉसिबल टू कैरेक्टर्स आर डोमिनेंट टुगेदर. सो एज यू आर यू नो अबाउट दैट ब्लड ग्रुप इज ए बी पॉजिटिव ए बी नेगेटिव. इट मीन्स वेन टू डोमिनेंट कैरेक्टर आर टुगेदर एंड बोथ आर शोइंग देमसेल्फ टुगेदर, इट इज नोन एज को डोमिनेंसी. को मतलब
एक साथ को शो करना, ठीक है ना, एक दूसरे का सहारा एक तरीके से कह सकते हो, साथ मिलकर कोई काम करना, डोमिनेंसी। इट मीन्स जब दो करेक्टर साथ में हो, दोनों डोमिनेंट हो और दोनों अपने आप को शो करें, दैट इज नोन एज कोडोमिनेंसी, है ना। अब हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं कि किसका ब्लड ग्रुप कैसा है, तो उसको किस तरीके से हम रिप्रेजेंट करेंगे, मैं आपको बताती हूँ। एज द जीन प्रेजेंट इन द पेयर एंड द जीन इज आई, जो रिप्रेजेंट करेगी। सो इफ द जीनोटाइप इज IA IA, इट इज होमोजाइगस ए ब्लड ग्रुप। इफ द जीनोटाइप इज IA IO, इट इज हाइब्रिड ओ ब्लड ग्रुप। ओ है लेकिन ओ अपने आप को शो नहीं करेगा बिकॉज ओ इज रेसेसिव। सेम इन द केस ऑफ बी, इफ द जीनोटाइप इज IBIB, दैट इज बी ब्लड ग्रुप। इफ द जीनोटाइप इज IBIO, दैट इज ऑल्सो बी, बट दिस इज होमोजाइगस, दिस इज हाइब्रिड। इफ द ब्लड ग्रुप इज AB, यू कैन रिप्रेजेंटेड एज IA IB, एंड आई टोल्ड अबाउट दैट, दैट दे आर शोइंग द फिनोमिन ऑफ कोडोमिनेंसी। एंड इफ द ब्लड ग्रुप इज ओ, देन इट इज रिप्रेजेंटेड एज IO IO, एंड ऑल यू नो दैट रिसेसिव शो इटसेल्फ ओनली इन द होमोजाइगस कंडीशन। सो दीज आर द ऑल टॉपिक्स विच आई वॉन्टेड टू टीच यू टूडे। सो वी हैव कम्प्लीटेड द डेविएशंस फ्रॉम मेंडल्स लॉ। नेक्स्ट टाइम आई एम गोइंग टू डिस्कस मेनी मोर टॉपिक्स टू यू विच आर गोइंग टू बी वेरी इंटरेस्टेड टू यू, एंड यू कैन लर्न, यू कैन अंडरस्टैंड ऑल दीज टॉपिक्स वेरी इजीली। इफ यू आर हैविंग एनी प्रॉब्लम देन यू कैन इनबॉक्स मी, आई विल डेफिनेटली ट्राई टू सॉल्व योर प्रॉब्लम्स। ओके, टिल देन गुड बाय, हैव अ ब्यूटिफुल डे।